दोस्तों अगर आप भी YouTube में एक शॉर्ट वीडियो क्रिएटर है तो आपको ये एप्लीकेशन जरूर पसंद आएगा, क्योंकि आपको यहाँ पे अपने शॉर्ट वीडियो के लिए ऐसे बहुत सारे साउंड इफेक्ट इसी एप्लीकेशन में मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, देन यहाँ पे VN एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक वीडियो सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों म्यूजिक का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है, देन इफेक्ट्स में जाना है और यहाँ पे फर्स्ट स्विच इस पे जाना है। और यहाँ पे आप जितने भी साउंड इफेक्ट देख पा रहे हैं ये सारे फ्री है और ये सारे साउंड इफेक्ट आपके वीडियो के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है। ये सारे साउंड इफेक्ट आप अपने वीडियो में इजीली यूज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करें और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।